हेलो चैनल में दोबारा खुश आमदीद। ये मैं हूं मोहसिन खान। आज हम क्रेल आर्म्स पेंचर पर एक नज़र डालने जा रहे हैं। हम इस मॉडल के साथ अहम खुसूसियात, कारकर्दगी, तूल व अर्ज, हकीकी दुनिया के सारिफ के तासुरात और मेरे अपने तजुर्बे का अहाता करेंगे। अगर आप उसे लेने पर गौर कर रहे हैं तो आखिर में मेरे फैसले पर कायम रहें। अगर आप नए हैं तो बरा करम उसे सब्सक्राइब करने की इजाज़त दें। बीट, मवाद और तामीर का मयार बेहतरीन है। रिसीवर नॉन कोरोसिव स्टेनलेस स्टील का मशीनी टुकड़ा है। बैरल लूथर वॉल्थर स्टील है जिसमें 9 रैज किट है और ये 3 कैलिबर्स 4.5 मिलीमीटर, 177, 5.5 मिलीमीटर, 22 और 6.35 मिलीमीटर, 25 में आता है। गाल पेस और पुल की लंबाई के साथ साथ एक रिकोइल पैड एक्शन, एक उलटने वाला साइड लीवर है जिसे बाईं या दाएं हाथ से निशाना बनाने वालों के लिए सेट किया जा सकता है। टर्गर एक 2 मरहलों का एडजस्टेबल टर्गर है जिसमें ब्लेड एंगल को एडजस्ट करने के लिए 4 पोजीशंस और टर्गर पुल वजन को एडजस्ट करने के लिए 5 पोजीशंस हैं। रिसीवर के ऊपरी हिस्से पर एक मैनुअल सेफ्टी है। इस तरह एक पावर चार्ज हो सकता है। ये एक मरबूत एयर सिलेंडर के साथ आता है जिसमें 200 बार 3000 psi होता है और फुल प्रोब आसानी से एयर सिलेंडर के बाईं जानिब वाक़ होता है। मैगजीन रोटरी है और 22 कैलिबर के लिए 12 राउंड मैग के साथ आता है। 22 के लिए 12 SHOT मैग्स के तौर पर मैगजीन भी। बैरल की लंबाई 48 सेंटीमीटर 20.9 इंच है और मजमूई लंबाई 76 सेंटीमीटर 30.7 इंच है। वजन सिर्फ 3.6 किलोग्राम 7.9 पाउंड से कम है। एक्शन को रेगुलेट किया जाता है और SH174 में SH174S फराहम करता है। 22 और 120 शॉट्स में 25 फी फुल में। राइफल में एक पिकेटिनी वीवर ऑप्टिक्स रेल भी है और ये एक कैरी हैंडल के तौर पर भी दुगना है। बॉक्स में आपको 2 रोटरी मीगुस, एक शॉट ट्रे, फुल प्रोब और एलन की मिलेगी। कुछ दुकानदारों में एक मुश्किल केस भी शामिल है। ठीक है, अब आइए कुछ हकीकी दुनिया के तासुरात और मुशाहदात पर एक नज़र डालते हैं। बहुत से मालिकान इसकी आउट ऑफ दी बॉक्स दुरुस्तगी और शूटिंग एर्गोनॉमिक्स की तारीफ करते हैं। एक मालिक ने तबसरा किया, मैंने ये राइफल बुनियादी तौर पर उसकी शक्ल और इस हकीकत की वजह से खरीदी है कि ये एक बिल्प अप थी। एक और ने मजीद कहा, बहुत दुरुस्त और गोली मारना अच्छा है। और दूसरे ने कहा, जबरदस्त राइफल, शानदार बिल्ड क्वालिटी, इस्तेमाल करने में वाकई अच्छी, बहुत दुरुस्त। आम इत्तेफाक ऐसा लगता है कि ये पेस्ट कंट्रोल और पुलिंकिंग के लिए काफी दुरुस्त है। एक मालिक ने बताया, पहले 60 शॉट्स वाकई अच्छे हैं, फिर थोड़ा सा छोड़ दें। मॉड चंद मालिकान ने दुरुस्तगी को बेहतर बनाने के लिए स्टॉक में अमल को बेड करने की अहमियत का भी जिक्र किया। जहां तक टर्गर जाता है, आम इत्तेफाक नजर आता है कि ये कुछ खास नहीं है लेकिन काबिल कबूल है। एक मालिक ने कहा, टर्गर थोड़ा सख्त है लेकिन काम करता है। एक मालिक ने यह कहा, ट्रिगर खौफनाक है इसलिए आपके नताइज मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन अगर आप थोड़ा सा काम करने के लिए तैयार हैं तो चंद मालिकान ने कहा है कि वो गेमो फ्रेंडली के टर्गर स्प्रिंग्स को बदलकर एक बहुत अच्छा वक्फा हासिल करने में कामयाब हो गए हैं। अगर आप एक बजटेबल पपे PCP की तलाश कर रहे हैं जिसमें ज्यादा शॉट गिनती और माकूल दुरुस्तगी है तो प्लिंकर X छोटे फील्ड शूटिंग गेम्स के लिए काबिल गौर है। टारगेट गेम के लिए काबिल गौर है। शिकार, जबकि ये रेगुलेटेड नहीं है इसलिए भरने पर बिजली गिर जाती है और इसमें खास तौर पर टर्गर, ये इस कीमत के मकाम के लिए बराबर लगते हैं। मजमूई तौर पर यह पैसे के लिए अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करता है। ये सब इस वीडियो के लिए है लोगों। अगर आपको मजा आया तो बरा करम हमें लाइक करें और देखभाल के लिए सब्सक्राइब करें।